हेलो दोस्तों, दीपक टेक्निकल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। हम आज एक कार एम्पलीफायर बनाने वाले हैं। जो लाइट तो आ रही है लेकिन स्पीकर नहीं बज रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसको रिपेयर करते हैं। ये मेरा पावर सप्लाई है, इसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, 12 वोल्ट की पावर सप्लाई है। चलिए दोस्तों, इसको लगाकर चेक करके आपको दिखाते हैं। ये रेड वाला प्लस वाला वायर दोस्तों, इसको जोड़ लेते हैं। और ये ब्लैक वाला माइनस वाला वायर है, इसको जोड़ लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, लाइट आ गई। आपको मल्टीमीटर की सहायता से पहले चेक करके दिखा दे रहे हैं दोस्तों। ये एक चैनल का स्पीकर का वायर है और ये दूसरे चैनल का स्पीकर का वायर है। तो आपको बिना खोले स्पीकर एम्पलीफायर को कैसे चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं दोस्तों। पहले प्लस वाला वायर इस पे लगाएंगे और एक बॉडी अर्थिंग दे देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें 12 वोल्ट जा रहा है लेकिन 3 वोल्ट आउटपुट दे रहा है। और दूसरे तार पर 2 वोल्ट। कोई भी साउंड आईसी होती है दोस्तों, तो जितना उसको इनपुट देते हैं उसका आधा आउटपुट देती है। इसको 6 वोल्ट के करीब देना चाहिए था, लेकिन ये 2 वोल्ट और 3 वोल्ट दे रहा है दोस्तों। ये आईसी खराब है। दूसरे चैनल का भी चेक कर लेंगे दोस्तों। एक बॉडी अर्थिंग दे देंगे और उसके बाद एक ये देख सकते हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं दोस्तों 6 वोल्ट के करीब इसमें आ रहा है। आउटपुट आईसी सही दे रहा है। इसी को रिप्लेस कर लेंगे दोस्तों। चलिए रिप्लेस करते हैं। हमारे वीडियो में बने रहें दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, हमने एम्पलीफायर को ओपन कर लिया है दोस्तों। इसको प्लेट को इसको खोल लेंगे दोस्तों। इसके प्लेट को खोल लेंगे। उसके बाद इस आईसी के हीटसिंक को खोलेंगे दोस्तों। ये 2 आईसी लगी हुई है दोस्तों, 4440 इसका नंबर होता है। इस आईसी को सोल्डर और ब्रश की सहायता से निकाल लेंगे दोस्तों। कुछ इस तरह निकाल लेंगे दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, हमारी एक आईसी खराब थी, उसको हमने सोल्डर की सहायता से साफ कर लिया। अब इसको निकाल लेंगे दोस्तों। इस तरह कुछ निकाल लेंगे। उसके बाद एक न्यू फ्रेश आईसी इसमें लगा देंगे दोस्तों, कुछ इस तरीके से। लगाने के बाद इसको कस लेंगे। उसके बाद सोल्ड करेंगे दोस्तों। अब इसके सभी लोगों को दोस्तों सोल्डर की सहायता से सोल्ड कर लेंगे। कुछ अच्छी तरह से। देख सकते हैं दोस्तों, हमने सभी लेवों को अच्छी तरह से सोल्ड कर लिया है। इसके बाद आपको चेक करके दिखाते हैं दोस्तों। ये ब्लैक वाला वायर ब्लैक में जोड़ लेंगे दोस्तों, माइनस में। इसके बाद रेड वाला वायर प्लस में जोड़ लेंगे दोस्तों। उसके बाद जो आईसी हमने लगाया दोस्तों, उस आईसी का वायर लेकर स्पीकर में जोड़ लेंगे दोस्तों। देख सकते हैं आप। अब इसमें पावर सप्लाई देंगे दोस्तों। देख सकते हैं।
वॉल्यूम को फुल कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाते हैं दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमारा एम्पलीफायर वर्क कर रहा है, इतनी अच्छी तरीके से हो गया दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों हमारा स्पीकर बज रहा है, देख सकते हैं। अब इसको दोस्तों कस लेते हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और शेयर करेंगे दोस्तों। वायरिंग से रिलेटेड आपको कोई भी दिक्कत हो तो हमारे चैनल पर वीडियो पड़ा हुआ है, जाकर देख सकते हैं दोस्तों।